अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू साबरी जोन हंटर्स। तो साबरी जोन हंटर्स पेश करते हैं कोबा कंपनी की TG2000 MLED फ्लैश लाइट। ये रिचार्जेबल फ्लैश लाइट है जो कि मल्टीपल किस्म के कामों में इस्तेमाल हो सकती है। अगर इसको खोलकर आपको LED की टॉर्च दिखाई जाए तो ये देखिए ये कितनी शानदार टॉर्च है। बेसिकली आप इसे हंटिंग के अलावा भी अपने ज़िंदगी के मामलात में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अंदर फोकस और ब्रॉड दोनों किस्म के जो लेंसेज हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। और इसके अलावा अगर रिचार्जेबल केबल की बात की जाए तो ये USB और C टाइप, C to C, USB to USB हर तरह से चार्ज करती है। वो आगे जाकर मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले ये फोकस्ड मोड में आप ये देखिए ये 4 किस्म के मोड में आती है। लाइट हल्की होती हुई डिस्को मोड पर चल। इसके अलावा अगर मैं ब्रॉड में दिखाऊं तो आप ये देख सकते हैं इसके 4 मोड्स और बैटरी की परसेंटेज 100% भी शो हो रही है। और इसके अलावा अगर चार्जिंग पोर्ट्स आपको दिखा सकूं तो ये देखिए C टाइप और USB दोनों पोर्ट्स से ये चार्ज करेगी। है ना कमाल की बात। इसके अलावा अगर इसके फीचर्स आपको बताऊं तो ये कोबा का CBC78 मॉडल है। इसकी LED लाइट मैं हाथ रखकर आपको दिखा रहा हूं क्योंकि ये बहुत तेज़ थी। ट्रस्ट मी, ये मेरी आंखों को काफ़ी ज़्यादा मुतासर कर रही थी। और इसके चारों मोड्स आपने पहले ही देख लिए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। फेसबुक और यूट्यूब पे देख रहे हैं तो फॉलो और सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक्स फॉर वाचिंग। अब जाने से पहले ये ज़रा एक ये डिस्प्ले चेक कर लें। अल्लाह हाफिज़।